खांसी होती है उनके लिए ये पॉइंट लगाते हैं। नहीं 1/4 1/3 इतने लगाते। ये मेरे में ब्लड है। और इसमें ब्लड आने लग जाए तो इसी में नीडल में ही बहुत अच्छी बात है, ब्लड तो निकले तो ठीक है, संप्राप्ति विघटन हो जाएगा, दोष बाहर निकलने सीधे ही, दवाई की जरूरत ही नहीं। अच्छा है। विधि क्रम में रक्त मोक्षण के ही पॉइंट सेम होते हैं लगभग, उसी का छोटा रूप है। अब इसमें क्या होता है, ऐसे 4 अंगुल ऊपर भी लगाते हैं। अच्छा यहाँ से अंदर की तरफ तो श्वास के लिए, बाहर की तरफ इस बच्चे के लिए तो नस दब रही है, दर्द आ रहा है, हाथ में पैर, हाथ की अंगुलियाँ सुननी है, तो उसमें यहाँ पे बीच में नहीं लगाना, बीच में तो इंद्रवस्ती वर्म है वो। और ऐसे ही ऊपर लगाना है ना, सेम 4 अंगुल ऊपर। ठीक है, अब निकल में जाए तो अपने